In this class, we are going to learn about Excel. Excel is one of the the tool which is used for mathematics, but and to represent data. And I just check there are certain what we call tutorials available when we click on the Excel. So. But in today's class, we will, going to learn something which is, the basics, how to, work on Excel. So once we click on, our app, we landing on this kind of sheet. That is what we called, worksheet also. In this worksheet, you can see there are, some columns are there. And this column is basically whenever you're doing certain projects or, some practicals. Let us suppose you have some sort of data with you, like let us suppose you have two series. One is I'm just taking the random numbers, some random numbers for the sake of to show you how it will work. So these are certain random numbers of X, and say it is an input, and Y is your output, because in everywhere in every practical there are certain sort of inputs and certain sorts of output. So let us say this is an reading of certain projects, and you want to now after this you can explore this like this, and you can select it, make it centralized, very simple. And this how you can create a table, means you can create a table over here and copy it somewhere wherever you want to paste, maybe in Word document or in MS Notepad. So this is one thing. Another thing, you can easily create a chart by just selecting this and go to insert and go then recommended charts. What kind of recommended charts are given to you? You can easily plot it. The means the graph of these two datas, you can easily plot it like this. So it is one thing, but this is very simple. Everyone knows this thing. In the same way, you can draw a pie chart by simply clicking on this and go to the charts, and you can draw the pie charts in 3D and 2D, and there are so many fancy ways of representing your data. So this is one thing. Another thing is, sometimes we required addition of these two, means I required something, say x square plus y square. So there is no need of, calculate x square, y square. There are simple ways to write it. You just have to put equal to, and let us suppose this is, we termed it as z, and z is equal to, and you want to, you want a square of this, so like three times of x. So you just have to put equal to. First of all, you have to say this is z, one thing, right? And then here you have to, where you want to put the formula, you have to put equal to. So once you put equal to, and equal to of what you need, this x, this x, three times x, say. So put three here, three times a2, three times, so times might be multiply, three times of these series, and you need it to add with five times of say this. So let me put five times of this. So once you put this, apply this formula, you have to just click it anywhere, not anywhere. You have to just click it. You just have to put the enter. Once you do the enter, you see the result will come automatically. And once this result come, you just have to drag drop like this. The same formula is applied to everything, everywhere. So this is one. And if you want to check what is the formula, you just have to click it, and you can check the three times a2 and five times b2. So the same formula is applied to the whole series. In the same way, let us suppose sometimes we required a square root,
or say I am putting it u, I am putting it a symbol u. So I need, you know, square of x. So that is be for this, first of all, you have to know, you have to put equal to. Once you put equal to, now you are in the formula mode. Now you want the x square. So x square, how it is calculated? This is a2, and there is a symbol of this cap on your keyboard. You just have to press it, and mind it, how much power you need? You need 2. So, and after that, let us say enter. So you see, it is a square of x square, and you need a square of x square throughout. So you can just drag drop. It will, you know, come automatically. You see, this is a square of 3. This is a square of 44. In the same way, let us suppose if someone need to modify it, like they need additional add of say addition add of this B2 and its power 3. You need its power 3, so you just have to put this 3, and when you enter it, you see the data get modified. And the same, you just have to just drag drop like this, and the whole data is, you know. You see, this is a very important, you know, feature, because sometimes what will happen, I'll tell you the game. Sometimes you have x and y, and you need to calculate, you know, 3 times x1 and 2 times means, let us suppose there is an equation given to you. Let me tell you. just give me a time. Okay. Let us suppose you know you have certain. Just allow me to, you know, put the code. Just wait. Yes. Say actually many times. This is a very important research concept that I am giving to you. Let us suppose, you know, several times we have an equations like parabola equation like y or circle equation y square plus x square is equal to r square, x square plus y square is equal to r square, and we have x and y, and we want to, you know, calculate the radius. And the same way, you know, sometimes because this is going to be for research, to solve the equation means what? Solve the equation means you have, you know, equation. Solve the equation means you have something like regression y is equal to 3x plus 4. And for this, you have a value of x and you want to see what is the impact on, you know, y. So this is a very easy trick. You can implement this equation simply in Excel sheet. आप इसको एक्सेल में आराम से इसको अप्लाई कर रही है इसको शीट को इसको फॉर्मूलाज को और उसमें एक्स की वैल्यू डाल करके आप वाई की वैल्यू निकाल सकते हो. मतलब इफ इन इन योर रिसर्च, यू नो, यू हैव सम इक्वेशन, मोस्टली होती है साइन थीटा प्लस कॉस थीटा समथिंग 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 ब्ला ऊपर रूट और समथिंग कुछ होता है, और वाई की वैल्यू आपके पास, थीटा की वैल्यू आपके पास होती है, एंड यू वांट टू, यू नो, वाई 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 आप कहोगे सर हम इसको सॉल्व क्यों करें. सॉल्व इसलिए करें ताकि हमारे पास एक्स और वाई का जब रिलेशन आ जाएगा तो यू कैन, यू नो, ईजिली प्लॉट इट. आपके पास जब एक्स, आपके पास एक्स है खाली, आपके पास वाई का फॉर्मूला है. लेट अस सपोज मेरे पास एक्स की वैल्यू यही है और मेरे पास वाई का एक, मेरे को मेरे टीचर ने फॉर्मूला दिया कि वाई जो है से वाई जो है, मैं वाई को यहाँ पे स्मॉल वाई ले रहा हूँ, वाई जो है वो मेरा 3x प्लस 2 है. तो अब मेरे को यहाँ पे 3x प्लस 2 की वाई की वैल्यू चाहिए, 3x प्लस 2 की टर्म्स में चाहिए. तो मैं कैसे लाऊंगा? सबसे पहले मैं इक्वल टू का बटन प्रेस करूंगा, ये फॉर्मूला मोड में आ जाएगा. इसके बाद मुझे 3 टाइम्स 3, याद रखना इसमें बोर्ड मास जरूर चलता है, तो आपको बोर्ड मास के हिसाब से चलना है. 3 टाइम्स आपको क्या चाहिए? 3 मल्टीप्लाई 3 टाइम्स आपको चाहिए 3x प्लस 2 चाहिए था आपको, तो 3 टाइम्स x चाहिए. तो यहाँ पे आपको x की जगह ये इसको क्लिक करोगे तो a2 अपने आप वो कॉलम यहाँ पे आ जाएगा, एंड प्लस 2 चाहिए आपको, देन प्लस 2, एंड देन यू हैव टू जस्ट एंटर इट. सी, अपने आप ही वैल्यू उसकी कैलकुलेट हो गया आ गई, और आपको ये थ्रू आउट सारी टेबल पे चाहिए, तो आप बस इसको ड्रैग ड्रॉप कर दो, सारी वैल्यूज ऑटोमेटिकल निकल के आ जाएगी. आप इसको थीम को समझो कि ये थीम कहाँ यूज़ हो रहा है. ये थीम यहाँ पे यूज़ हो रहा है व्हेनेवर समबडी गिव्स यू अ रिलेशन.
और आपको बोले कि ये रिलेशन में एक्स की वैल्यू को डाल करके वाई की वैल्यू को कैलकुलेट करो, तो भाई एक तरीका तो मैनुअल है जो तुम करोगे घर घर पे बैठ करके। दूसरा तरीका क्या है, सिंपल एक्सेल शीट में जाओ और उसमें वो वैल्यूज़ को इंसर्ट करो, फॉर्मूला लगाओ और आपके पास सारी वैल्यूज़ आ जाएंगी। एक तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ में आपको, ये जो मैंने आपको बताया ये रिसर्च में बहुत ज़्यादा काम आती है कि फॉर्मूला कैसे अप्लाई करना है। दूसरा, आप इसके अंदर बड़े सिंपल, इसके अंदर बड़े सारे फीचर्स हैं, सम निकालने का, कैलकुलेट करने का, वो सबको आता होता है इसको। आपको जैसे कैलकुलेशन ऑप्शंस आपके पास यहाँ पे गिवन होती है, आपको पेज लेआउट, इंसर्ट, ये सारे फीचर्स को हम वन बाय वन करेंगे। तो आप यहाँ पे देखेंगे आपके पास एक ऑटो सम का ऑप्शन होता है, आप ऑटो सम पे क्लिक करिए, देखिए इसका पूरी सीरीज का सम आपको निकाल के दे दिया। ऐसे ही यू कैन यू नो ऑटो सम के बाद एवरेज, आपको एवरेज निकालना है इसी का, एवरेज का फॉर्मूला आपको पता है, जस्ट यू क्लिक इट यू कैन फाइंड द एवरेज, इसका एवरेज 27 आएगा। इसी तरीके से ये छोटे छोटे कैलकुलेशंस हैं, एवरेज सम और काउंट नंबर्स, अगर मेरे को काउंट करना है कि कितने नंबर्स हैं, जस्ट क्लिक इट, तो ये टोटल नंबर यहाँ तक काउंट करके बता देगा 15, क्योंकि ऊपर वेरिएबल था एक। तो ऐसे ही इसके अलावा अगर आपको देखना हो मिनिमम मैक्सिमम नंबर कौन सा है, तो आप इस पर क्लिक करोगे तो मैक्सिमम 189 पूरी सीरीज में जो मैक्सिमम नंबर है वो आपको निकाल के दे देगा। तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट यू नो फीचर ऑफ एक्सेल, यू कैन यूज़ इट फॉर कैलकुलेशन। कभी भी कोई मैथमेटिक्स का काम कर रहे हो तो आप इसके अंदर यूज़ कर सकते हो, दिस इज़ वन। अनदर वेज आई ऑलरेडी टोल्ड यू यू नो द चार्ट्स, यू कैन क्रिएट द चार्ट्स, यू कैन क्रिएट, सी ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट फीचर है जो कि मैं जनरली यूज़ करता हूँ अपनी रिसर्च में। ये एक्स और वाई के बीच में मुझे रिलेशन चाहिए, एक्स और वाई का डाटा तो आ गया मेरे पास, अब मैं देखना चाहता हूँ कि वेरी कैसे कर रहा है। तो उसके लिए यहाँ पे जा करके मैं एक स्कैटर डायग्राम क्रिएट कर लेता हूँ, लाइक दिस, देयर आर सो मेनी लाइन डायग्राम या स्कैटर डायग्राम, मैं यहाँ से क्रिएट कर लेता हूँ, जिससे कि मुझे रिलेशन पता लग जाएगा कि मेरा एक्स और वाई आपस में कैसे वेरी कर रहा है। तो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है नहीं है वो सब मेरे को यहाँ से पता लग जाएगा। तो लाइन डायग्राम्स को मैं ड्रॉ करके यहाँ से इनका चार्ट, 2D कॉलम चार्ट्स भी मैंने आपको बताया, बहुत सारे चार्ट्स के ऑप्शन हैं, और आप इन दोनों के बीच में रिलेशन भी फाइंड आउट कर सकते हो कि एक्स और वाई कैसे वेरी कर रहा है। तो ये भी एक फीचर है कि एक्स और वाई आपस में कैसे वेरी कर रहा है, अगर आपको ये पता लग जाए तो आप उसके बीच में कई सारे रिलेशंस निकाल सकते हो। सो एक जिसे कहते थे ना मशीन लर्निंग को करने से पहले कुछ हमारे पास एक किक स्टार्ट होना चाहिए कि हमें डाटा के बारे में पता होना चाहिए। तो आप डाटा को इजीली एक्सेल के अंदर भी रिकॉग्नाइज कर सकते हो कि डाटा हमारा कैसा है और इसको हमें कैसे यूज़ करना है। तो यहाँ पे बहुत सारे फीचर हैं। देखो जैसे ये एक्स और वाई मेरा ऐसे वेरी कर रहा है, तो मेरे को पता लग रहा है कि एक्स और वाई के बीच में कुछ खास रिलेशन नहीं है, कभी ये सीधा हो जाता है कभी डाउन हो जाता है, तो मैं काफ़ी कुछ एनालिसिस कर सकता हूँ। इसके अलावा आप इसके ऊपर एक ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ कर सकते हो, जस्ट यू हैव टू क्लिक ऑन द राइट, क्लिक ऑन द लाइन एंड आप उसके ऊपर, यहाँ पे एक ऑप्शन आता है ट्रेंड लाइन का कि आप इसके ऊपर ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हो। जस्ट गिव मी अ टाइम, इसके ऊपर कैसे आपके पास यहाँ पे ट्रेंड लाइन का भी ऑप्शन आता है कि आप इसके ऊपर डाटा लेबल्स भी कर सकते हो कि डाटा को लेबल करना है, और आप इसके ऊपर ट्रेंड लाइन का भी मैं आपको दिखाता हूँ एक बार। इंसर्ट पे जाकर के, डाटा में जाकर के यहाँ पे ट्रेंड लाइन का भी ऑप्शन आता है, मैनेज डाटा मॉडल भी होता है, और आपको ना ये सारा मतलब ट्रेंड लाइन का मतलब होता है कि वो इसके अंदर आपको एक लाइन ड्रॉ करके देगा कि वो आपस में कैसे रिलेटेड है, मीन्स उसके कर्व आपस में कैसे रिलेटेड है। तो वो भी हमें हमें काफ़ी हेल्प करती हैं किसी भी डाटा को इंटरप्रेट करने के लिए। सो दिस इज ऑल अबाउट यू नो द बेसिक्स ऑफ यू नो व्हाट वी कॉल्ड इट एक्सेल शीट। सो एक्सेल शीट, पीपल आर थिंकिंग एक्सेल शीट इज़ यूज फॉर ओनली यू नो स्टोर डाटा, बट ऐसा नहीं है। डाटा के स्टोर के अलावा हम उसके ऊपर बहुत काम कर सकते हैं, हम उसके ऊपर बहुत सारी रिसर्च, ये टूल बहुत इंपॉर्टेंट रिसर्च टूल भी है, हम इसके अंदर कई तरीके की रिसर्च भी कर सकते हैं। तो आपको ये जो मैंने अभी बेसिक्स बताए हैं, आप जस्ट इसके थ्रू नेक्स्ट क्लास में ना मैं आपको इसके ऊपर किस तरीके से हम एडवांस चार्ट्स निकाल सकते हैं वो सिखाऊंगा, जो कि बड़ा ही इंटरेस्टिंग और बड़ा ही इंपॉर्टेंट होगा। फिलहाल आपको ये छोटा मोटा मैंने काम सिखाया कि फॉर्मूला कैसे अप्लाई करना है,
और किस तरीके से एक्सेल, ऐसा यहाँ पे अगर हमें कोई दूसरी शीट खोलनी हो तो यहाँ से आप प्लस पे क्लिक करिए तो सेकंड शीट खुल जाती है। ये भी एक इम्पोर्टेंट, ये भी बताना चाहिए कि क्योंकि हर शीट के लिए आपको हर प्रोजेक्ट के लिए दोबारा दोबारा बनाने की जरूरत नहीं है। एक प्रोजेक्ट में जितनी शीट्स आप यहाँ से खोल सकते हैं और इसका रीनेम भी कर सकते हो। अगर शीट वन का आपको नाम रखना है, लेट अस सपोज मैंने रखना है मैथ वर्क, तो मैथ उस पर डबल क्लिक करके मैं उसका रीनेम भी कर सकता हूँ, मैथ वर्क कर दिया। ऐसे दूसरे में मेरा दूसरे शीट है तो आप वो कर सकते हो। आप इसके अंदर इसको असेंडिंग ऑर्डर में भी क्लियर, इसको डाटा को ऑर्डर में भी लगा सकते हो। आपको अगर असेंडिंग ऑर्डर या सॉर्टिंग करनी है इसकी, सॉर्टिंग ऑफ सॉर्ट स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट, तो वो आपको सॉर्ट करके दे देगा, मतलब उसके साथ के सारे एक्स वाई जेड सब चेंज कर देगा। जैसे इससे कॉरस्पॉन्डिंग ये था वो सब चेंज कर देगा। तो आप इसकी सॉर्टिंग कर सकते हो, यहाँ से जा करके सॉर्ट कर सकते हो स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट, लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, तो ये सब भी आप कर सकते हो इसके अंदर। एक फिल्टर का भी ऑप्शन होता है, फिल्टर पे क्लिक करोगे तो वो ना यहाँ पे आपको ऑप्शन देगा कि आपको क्या क्या देखना है। जैसे सपोज करो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों के नंबर हैं, तो यहाँ पे जा करके आप उसको सॉर्ट आउट कर सकते हो कि मुझे खाली दो नंबर देखना है, तो बाकी सबको डीसेलेक्ट करके टू नंबर को एंटर कर दो और ओके कर दो, तो आपको खाली दो नंबर की एंट्री दिखाएगा, बाकी सारी एंट्रीज वो छुपा लेगा। दिस इज़ व्हाट वी कॉल्ड फिल्टर। तो फिल्टर भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, मैं चाहूँगा कि आप लोग इसको यूज़ करें, फिल्टर को भी आप इसको यूज़ करके देखें। और ये ऑटोसम वगैरह ये सब चीज़ें एक्सप्लोर करने की चीज़ें हैं, ये सब चीज़ें आप करोगे जितना करोगे उतना ज़्यादा आपको इसमें क्रिएटिविटी मिलेगी, तो आप इसको करिएगा। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरीके से एक पैकेज होता है इसमें डाटा एनालिसिस का, वो कैसे यूज होता है। दैट इज टर्म एज यू नो एडवांस एक्सेल, वो एडवांस एक्सेल में काम आता है। तुमको अगर सर इसको वापस लेकर आना है तो कैसे लेकर आए, इस पर दोबारा से फिल्टर पर क्लिक करिए और वहाँ पर जा करके आप सेलेक्ट ऑल कर लीजिए और ओके कर दीजिए, आपके पास पूरा आपका टेबल वापस आ जाएगा। सो ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट फीचर है इसका कि आप यहाँ पे कोई भी फिल्टर लगा सकते हो। जैसे सपोज आपके पास डाटा, यहाँ पे बड़े सारे डाटा शीट है, दिल्ली पंजाब हरियाणा, आप दिल्ली दिल्ली का देखना चाहते हो, तो आपको जस्ट फिल्टर लगाओ, तो फिल्टर में, फिल्टर का मतलब क्या होता है, वो इनको कैटेगराइज कर देता है, इस डाटा को कैटेगराइज कर देगा आपके लिए। तो आप फिल्टर में जा करके, यहाँ पे आपका फिल्टर जो है, फिल्टर पे जा करके आप उसको जो क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक फिल्टर टाइप ये क्रिएट हो गया आ जाएगा। और फर्दर तुम इसको फिल्टर को फिर आपको जो जो चीज़ें देखनी है आप उसके हिसाब से यूज़ कर सकते हो। फिल्टर हटाना तो फिल्टर पे आके बस दोबारा क्लिक कर दो, फिल्टर हट जाएगा। सो दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट एंड वेरी इंटरेस्टिंग यू नो कॉन्सेप्ट। यू जस्ट गो एंड यू नो ट्राई ऑल, एंड इन द नेक्स्ट क्लास आई विल टेल यू मोर ऑन एक्सेल शीट। सो आई थिंक दिस इज एनफ फॉर दिस टूडेज क्लास, एंड वी विल कवर मोर इन द नेक्स्ट क्लास। इफ एनीबडी हैव एनी क्वेश्चन यू मे आस्क मी।